हे गाइस, आपके अपने चैनल शिवांगीस रेसिपीज में आपका हार्दिक स्वागत है। आज मैं आपके लिए नेचुरल चीज़ों से बनी हुई जो घर में हमें आसानी से मिल जाती हैं हमारी किचन में, उनसे बना हुआ एक नेचुरल सा सिरप या कहें रामबाण इलाज खांसी जुकाम बुखार या वायरस का, वो सीक्रेट तरीका मैं आपको बताऊंगी जिससे आपकी सालों पुरानी खांसी जुकाम बुखार सारा ठीक हो जाएगा। तो इसको बनाने का बहुत ही सरल और सीक्रेट तरीका है जो मैं आपके साथ आज शेयर कर रही हूँ। तो फिर चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ मैंने तेज पत्ता लिए हैं। हमें इतने सारे तेज पत्ता नहीं लेने हैं, बस 7-8 मैं यहाँ पर तेज पत्ता ले रही हूँ। इसको इंग्लिश में वे लीव्स भी बोलते हैं। इसके अपने बहुत ही फायदे हैं। सब्जियों में अक्सर आपने देखा होगा हम इसको डालते हैं, लेकिन हमें कफ या कोल्ड हो जाता है उसमें ये बहुत ही असरदार होता है। तो मैंने यहाँ पर 8 दिन के लिए बना रही हूँ। मैं 8 मैंने बे लीव्स ले लिए हैं और इनको ऐसे मैं छोटे टुकड़ों में तोड़ लूँगी। तो आप अगर ताज़ा बनाकर पीना चाहते हैं तो आप एक तेज पत्ता यहाँ पर ले लें, और जो आगे मैं चीज़ें बताऊँगी वो थोड़ी थोड़ी मतलब कम मात्रा में भी ले सकते हैं। मैं यहाँ पर 7 से 8 दिन के लिए बना रही हूँ, तो मैंने यहाँ पर 8 ये तेज पत्ता ले लिए। अब मैं क्या करूंगी, मैं यहाँ पर लूंगी अदरक। तो अदरक को हमें अच्छे से धुल कर छील लेना है और इसको भी हमें छोटे छोटे पीसेस में कट करना है। तो ये देख सकते हैं आप, मैंने इसको अच्छे से धुल कर छील लिया है और इसको काट ले रही हूँ। ये अदरक है ना, ये हमारे गले के संक्रमण या सर्दी खांसी जुकाम को ठीक करने के लिए बहुत ही लाभकारी होता है, ये तो आपको पता ही है। अब मैंने यहाँ पर 1 से 2 इंच का ये हल्दी, कच्ची हल्दी का टुकड़ा ले लिया है। इसको भी मैंने छील लिया है और इसको भी मैं छोटे पीसेस में कट कर ले रही हूँ। ये जो कच्ची हल्दी है इसके भी अपने बहुत फायदे हैं। हमारी बॉडी में जो भी बैक्टीरिया है, हल्दी के गुण भी आपको पता ही है, मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है ज़्यादा। ये आपकी बॉडी के बैक्टीरिया को ख़त्म करेगा जड़ से और आपके ब्लड को प्यूरिफाई करेगा, और जो भी वायरस चल रहा है ना उससे लड़ने में ही आपकी हेल्प करेगा, क्योंकि इससे इम्यूनिटी बहुत ही ज़्यादा स्ट्रांग होती है। तो अब हम चलते हैं गैस की तरफ। तो हमने एक सॉस पैन या कहें एक पतीला रख दिया है। पतीला आप कोशिश करें कि स्टील का ही हो। उसमें हम 2 ग्लास पानी ऐड करेंगे, 1 ग्लास और अब ये दूसरा ग्लास। अगर आप 1 दिन के लिए बना रहे हैं तो आप 1 से 1.5 कप पानी ऐड कर लें और उसमें ये सब चीज़ें ऐड कर लें। तो यहाँ पर पानी में जैसे ही बॉयल आने लगेगा, आप चाहें तो तेज़ पत्ता को धुल कर भी ले सकते हैं, लेकिन जो इसमें नेचुरल ऑयल्स होते हैं ना, अगर आपने ज़्यादा देर तक इसको धुल के लिया तो वो सारे ख़त्म हो जाएंगे, फिर कोई फ़ायदा नहीं होने वाला। तो मैंने यहाँ पर इसको नहीं वॉश किया है, मैंने ऐसे ही ऐड कर दिया है क्योंकि मैंने अभी पैकेट से ही निकाला है इसको। और इसमें अब हमने जो कटी हुई हल्दी और अदरक ली है उसको ऐड कर देंगे। तो अगर आपके पास हल्दी नहीं है, कच्ची, आप सोच रहे हैं अब मैं इसको कैसे बनाऊं, तो उस स्टेज पर आप 1 चम्मच हल्दी पाउडर ऐड कर दें। वो भी बहुत ही फ़ायदेमंद होती है, हम सब्जी में तो डेली डालते हैं, लेकिन आप अगर इस होम रेमेडी में डालेंगे ना, जो हम ये सिरप बना रहे हैं, आप काढ़ा भी बोल सकते हैं, इसमें इसके अलग ही गुण आपको मिलेंगे और बहुत ही फ़ायदा करेंगे। तो मैं यहाँ पर 8 काली मिर्च ऐड कर रही हूँ। ये आपके गले को बहुत ही जल्दी खोलेगा और बहुत फ़ायदेमंद है। 8 ही लौंग मैं यहाँ पर ऐड कर दे रही हूँ। आप 1 दिन के लिए बना रहे हैं तो 1 लौंग 1 काली मिर्च भी आप ऐड कर सकते हैं। तो इन लौंग आप देख लें कि ये फूल वाली हो तो ज़्यादा फ़ायदा करेगी, और उसको ऐड कर दें। अभी इसमें एक अच्छा सा बॉयल आने देंगे, और जैसे ही इसमें झाग उठने लगेगा वैसे ही हम गैस का फ्लेम स्लो कर देंगे। अभी गैस का फ्लेम मीडियम टू हाई है, तो ये देख सकते हैं आप अच्छे से इसमें झाग उठने लगा है। तो अभी हम गैस का फ्लेम स्लो कर देंगे और इसको अच्छे से पकने देंगे। जो हमने तेज पत्ता हल्दी डाला है ये अच्छे से तले में बैठने लगेगा, वैसे ही हमारा ये नेचुरल सा सिरप बनकर रेडी हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं तेज पत्ता हल्दी और अदरक अच्छे से तले में बैठ गया है। इसी स्टेज पर हम 2 चम्मच गुड़ ऐड कर देंगे। तो ये गुड़ को ऐड करना बिल्कुल से ऑप्शनल है, अगर आपको ऐड करना है आप ऐड करें, अगर आपको स्किप करना है तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। जब भी आप इसको लें तो उसमें 1 गिलास में 1 चम्मच हनी आप ऐड कर सकते हैं, अगर आप गुड़ ऐड नहीं कर रहे हैं। लेकिन गुड़ सर्दियों में बहुत ही फ़ायदेमंद होता है, तो मैंने यहाँ पर इसको ऐड कर दिया है और इसको मेल्ट होने देंगे। ये मेल्ट हो गया है, गुड़ बिल्कुल से बारीक था, 1 मिनट में ही मेल्ट हो गया है। गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसको ठंडा होने देंगे 5 से 10 मिनट के लिए। ठंडा होने के बाद इसको हम एक कंटेनर में छान लेंगे। तो इस तरीके से आप इसको किसी भी कंटेनर में छान लें
और इसको आप 7 से 8 दिन के लिए रख सकते हैं, रेफ्रिजरेटर में रखें। इसको आप फ्रीजर में बिल्कुल से ना रखें। तो ये देखिए मैंने पूरा इसको छान लिया है, ढक्कन लगाकर इसको फ्रिज में रख देंगे। तो अभी आपको मैं इसको लेने का तरीका दिखाऊंगी। तो ये देख सकते हैं हमने अपना होम मेड सिरप बनाकर रेडी कर लिया। ये 100% असरदार है। आप एक बार इसको बनाकर लेंगे, आप कमेंट में मुझे ज़रूर से बताएंगे इसके फ़ायदे क्या हुए आपको। तो अब मैं एक कप या कोई ग्लास ले लें आप, उसमें थोड़ा सा गुनगुना पानी लें, आप वार्म वाटर लें, बिल्कुल गर्म भी ना हो और ठंडा भी ना हो। उसमें 2 चम्मच ऐड करना है हमें इसे, 2 से 3 चम्मच आप इसको ऐड करें। मैं 2 चम्मच ऐड कर रही हूँ, बस काफ़ी है। इसमें थोड़ा सा नींबू का रस मैं सिर्फ फ्लेवर के लिए डाल रही हूँ। वैसे नींबू सर्दी खांसी को भी दूर करता है, इसको आप ऐड करना चाहें तो कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर गुड़ ऐड किया था, तो हमें यहाँ पर शहद वगैरह ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपने गुड़ ऐड नहीं किया है तो उस स्टेज में आप 1 चम्मच यहाँ पर हनी ऐड कर लें। तो ये नेचुरल सिरप बहुत ही फ़ायदेमंद है। किचन की कुछ चीज़ों से ये बनी हुई होममेड रेमेडी बहुत ही फ़ायदेमंद है। इसको आप एक बार ज़रूर से बनाएं और इसको ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें। अभी इस टाइम पर खांसी जुकाम बुखार वायरस की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा है, तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इसका फ़ायदा मिल सके। तो अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को ज़रूर से प्रेस कर दें। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर करें। मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय। थैंक्स फॉर वॉचिंग, थैंक यू सो मच।